ناظرین السلام علیکم، ناظرین ڈاکٹر دانش پروگرام جواب چاہیے کے ساتھ حاضر ہے۔ ناظرین پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشنز ہے وہ بہت اہم ایک کتاب ہے، قرآن مجید فرقان حمید کے بعد کسی بھی ریاست کے لیے اس کا کانسٹیٹیوشن بہت اہم ہوتا ہے۔ تو پاکستان کے آئین کے جو آرٹیکل ہے 16، اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ہر شخص کو آزادی ہے کہ وہ سیاسی جلسے جلوس کرے، اور اسی طرح ظاہر ہے سیاسی جماعتوں کو بھی آزادی ہے، جب ہر فرد کو آزادی ہے، لیکن پرامن طریقے سے، کوئی اسلحے کے ساتھ نہیں، بالکل آزادی ہے، آپ کریں۔ دوسری طرف کوئی بھی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہوتا ہے تو اس کا اختیار ہے وفاقی حکومت کے پاس، پوری منسٹری ہے کہ وہ اس کو کنٹرول کرے، یہ بھی آئین کے اختیارات میں ہے جو وفاقی حکومت کے پاس ہے۔ ایون وفاقی حکومت کے پاس یہ اختیار بھی ہے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت کہ اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ ایسے موقع پہ فوج کو بلایا جائے تو فوج وفاقی حکومت کے ماتحت ادارہ ہے، وہ آئے گی بلانے پہ، وزیر اعظم کے کہنے پہ نہیں۔ ایک بات کلیئر کر دوں یہاں پہ، وزیر اعظم کے کہنے پہ نہیں آئے گی فوج، فوج آئے گی وفاقی حکومت کے کہنے پہ، یہ آئین میں لکھا ہوا ہے، میں نہیں کہہ رہا۔ اب آگے آئیے کہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ طریقہ کار ہے، لیکن کیا وجوہات ہیں، کیا وجوہات ہے کہ اگر مولانا صاحب یا اپوزیشنز کوئی مارچ کر رہے ہیں اور ان کا کوئی مطالبہ ہے اور وہ کہہ رہے ہیں وہ پرامن ہے تو ٹھیک ہے، حکومت اس کو ہینڈل کرے، لیکن ایسے موقع پہ وزیر اعظم کا یہ اسٹیٹمنٹ، حالانکہ فوج ان کے ماتحت ادارہ ہے یعنی وفاقی حکومت کا، تو کیا وجوہات ہے کہ وزیر اعظم یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ فوج حکومت کے پیچھے ہے اور میں استعفیٰ نہیں دوں گا؟ تو اس ایشو پہ بات کریں گے، تھوڑا سا یہ بھی دیکھیں گے کہ دونوں ملک و قوم کی بات کر رہے ہیں۔ اپوزیشن کہتی ہے عوام کی حالت بہت خراب ہے، ملک خطرات میں ہے، بحران ہے، لیکن وہ آزادی مارچ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے آزادی مارچ کرنا ہے۔ تو اسی طرح ہم حکومت کو بھی دیکھتے ہیں کہ حکومت کہتی ہے کہ ملک بہت خطرے میں ہے، حالات چاروں طرف بڑا خطرات ہیں، ملک بہت برے حالات میں ہے، عوام بہت مشکلات میں ہیں، اور ایک استعفیٰ مانگا جا رہا ہے وزیر اعظم کا، وہ کہتے ہیں کسی صورت میں نہیں دوں گا۔ دونوں ملکی مسائل کی بات کر رہے ہیں، لیکن ملکی مسائل کو حل کرنے کے لیے نہ وہ آزادی مارچ ختم کر رہے ہیں نہ وزیر اعظم استعفیٰ دینے کو تیار ہیں۔ اس ایشو پہ بھی بات کروں گا، موقع ملا تو میاں نواز شریف صاحب کی صحت اور آصف علی زرداری صاحب کی صحت کی بھی بات کروں گا۔ آئیے میرے ساتھ جو گیسٹ ہیں ان کا تعارف کراتے ہیں۔ میرے ساتھ ہیں جناب شیخ وقاص اکرم صاحب، سابق وفاقی وزیر، سینئر سیاستدان، آپ کا شکریہ۔ میرے ساتھ ہیں چودھری جعفر اقبال صاحب، سابق وزیر مملکت، رہنما مسلم لیگ نون، آپ کا ہی بہت شکریہ۔ اور میرے ساتھ عثمان ڈار ہیں، میں معاون خصوصی برائے وزیر اعظم یوتھ پروگرام۔ تو سب سے پہلے میں آتا ہوں جناب شیخ وقاص اکرم صاحب کے پاس۔ سر میں نے یہ کچھ آرٹیکلز بتائے، آرٹیکل 16 بتائے، آزادی ہے سیاست کی، کریں جمہور، بس یہ ہے کہ جی کوئی پرتشدد نہ ہو۔ یہ بھی میں نے بتایا کہ آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت فوج وفاقی حکومت کے ماتحت ہے آپ، اور ان چیزوں کو کوئی لا اینڈ آرڈر پیش آتا ہے ضرور وفاقی حکومت کنٹرول کرے، اسے اختیار ہے اور فوج کو بلائے، 245 کے تحت بلا لے۔ لیکن یہاں پر ایک احتجاجی کال ہے جس کو آئین کے آرٹیکل 16 کے تحت تحفظ حاصل ہے پرامن طریقے سے، وہاں ایک مطالبہ ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دیں، یہاں پر یہ اسٹیٹمنٹ میری سمجھ سے باہر ہے کہ وزیر اعظم دے رہے ہیں کہ فوج حکومت کے پیچھے ہے، میں استعفیٰ نہیں دوں گا، اس کا کیا مطلب ہے سر، کیا کہیں گے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، جن دو آرٹیکلز کا آپ نے ذکر کیا ہے آبویسلی وہ ایسے ہی ہیں جیسے آپ نے بتایا ہے، اور یہ پاکستان کی ہر سیاسی غیر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ اگر وہ کسی چیز پہ احتجاج کرنا چاہے، اور جب تک کہ وہ احتجاج پرامن رہے ان کو کسی بھی حوالے سے احتجاج کرنے سے روکا نہیں جا سکتا۔ آپ کو پتہ ہے کہ چند دن پہلے کچھ لوگ ہائی کورٹ میں اس مارچ کو اور اس احتجاج کو چیلنج کرنے کے حوالے سے گئے کہ اسلام آباد میں کچھ ہو سکتا ہے، مگر اس پہ عدالت نے بڑا واضح رولنگ دے دی کہ یہ ایڈمنسٹریشن کا معاملہ ہے، احتجاج ان کا حق ہے، ایڈمنسٹریشن کا کام ہے ٹو پروٹیکٹ دی سبجیکٹس، اور وہ ان کو کرنا چاہیے۔ سو آپ جائیں اپنا کام کریں جب تک یہ چیزیں پرامن ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں
कि इस वक्त तक तो वो धरना यहाँ पे पहुँचा नहीं है, आज़ादी मार्च शुरू नहीं हुआ है, चीज़ें उससे पहले बौखलाहट का शिकार हो गई हैं, उससे पहले ही जो है वो मूड स्विंग्स हमने दोनों तरफ देखे हैं, अपोजिशन की तरफ भी देखे हैं, हमने गवर्नमेंट की तरफ भी देखे हैं, हमने दोनों के बड़े बड़े बयान देखे हैं, बड़ी आकड़खानियाँ देखी हैं, दोनों घरों की देखी हैं, और उसके बाद मेल्ट होते हुए भी इनको पिछले दो चार दिनों में हमने देखा है। मुज़ाकरात से बात राबर कमेटी तक चली गई, हम गुज़रने नहीं देंगे, मारपीट करेंगे, हम देखेंगे कोई इस्लामाबाद कैसे पहुँचेगा, हम उसको सीधा कर देंगे, और उसके बाद जबकि अदालतों ने भी उसको वेट कर दिया कि एहतजाज उनका कानूनी हक है, प्राइम मिनिस्टर को भी ये जेस्चर देना पड़ा कि जनाब ठीक है आप आएँ और आप यहाँ आके बैठ जाएँ। चीज़ें अभी तक तो बड़ी साफ़ और स्मूद है। हाँ, ये कहते हैं कि मुझे वो डंडा बरदार नज़र आ रहे थे, और डंडा बरदार देखें, जिस वक्त आप किसी को ये धमकी लगाएगा कोई चीफ मिनिस्टर कि मैं गुज़रने नहीं दूंगा, और इंटीरियर मिनिस्टर कहेगा कि मैं तुम्हारी तबीयत साफ़ कर दूंगा, और बार बार ये खबरें लीक की जाएंगी कि इतने हज़ार पुलिस वाले हमने वहाँ से बुला लिए, इतने लेवीज़ बुला लिए, तो जब आप ख़ुद ऐसी फ़िज़ा कायम करने की कोशिश करेंगे तो जो एहतजाज करने आ रहे हैं वो भी आपकी तरह पाकिस्तान के रहने वाले, इसी माशरे का हिस्सा हैं, आप लोगों ने भी एहतजाज किया था, आप लोगों के वर्कर्स, आपके कज़न पार्टी जो थी उनके वर्कर्स, उन तमाम ने पीटीवी पे भी हमला किया था, उन तमाम ने जो है और सरकारी तनसीबात, उनके पर्चे अभी तक मौजूद हैं, एफआईआर अभी तक मौजूद हैं, अदालतों में भी चीज़ें चल रही हैं। सो इसी माशरे के रहने वाले हैं ना, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, आप उनसे वही एक्सपेक्ट करें ना जो कुछ आप खुद करते रहे हैं। सो इस सारी सूरत हाल में धरने पर अभी इससे ज़्यादा कोई तबसरे करने का फ़ायदा कोई नहीं है, जब वो आएंगे चीज़ें भी चेंज हो रही हैं, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की बीमारी एक बहुत बड़ा फैक्टर है, मेरे ख्याल में आप आगे जाके इसको डिस्कस करेंगे, तो मैं इसको भी नहीं छेड़ता। आपने ये कहा कि इन हालात के अंदर ये ज़रूरत कहाँ पेश आ गई कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि फ़ौज मेरे पीछे खड़ी है, एस्टैब्लिशमेंट मेरे साथ है। प्राइम मिनिस्टर के लिए ये स्टेटमेंट देना बज़ाहिर तो बड़ी कमज़ोरी की निशानी थी, जिनके साथ अफवाज खड़ी होती हैं वो उनको बताने की ज़रूरत तो नहीं पेश आती ना, जिनके साथ इस्टेब्लिशमेंट्स होती हैं उनको बार बार बावर नहीं कराना पड़ता है, उनके हवाले से उनके अपने ऐवान में, उनके अपने कॉरिडोर्स के अंदर साजिशें जो है वो जन्म नहीं लेती हैं, उनके हवाले से उनके अपने लगाए हुए जो हेड्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन हैं, जैसे कि गवर्नर स्टेट बैंक है और एक और, वो फिर अचानक वो जो बड़े अरसे से बंद केस हैं वो अचानक दोबारा इलेक्शन कमीशन, सो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ये ऐसे नहीं होता है। तो फ़ौज मेरे साथ है, फ़ौज तो हर हुकूमत के साथ होती है, आर्टिकल 245 का आपने खुद जिक्र कर दिया, फ़ौज को हर हुकूमत के साथ होना है, ये आईन का हिस्सा है, मगर इस्टेब्लिशमेंट जो है, अगर आप समझिए कि इस्टेब्लिशमेंट किसी गवर्नमेंट को सर्व करेगी तो ये बड़ी गलत फहमी और भूल है। ये चौंचले होते हैं इलेक्शन से पहले वोटर को लालच देने के लिए कि इस्टेब्लिशमेंट मेरे साथ है, आप मेरे साथ चलें, वो कर लिया आपने, आप इलेक्शन जीत लाए, आपने वो इंप्रेशन बड़ी कामयाबी से दे लिया, अब ये वो टाइम नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट विल स्टैंड विद द स्टेट, इस्टेब्लिशमेंट ने स्टेट के मफादात का तहफ़ करना है, इस्टेब्लिशमेंट ने किसी इंडिविजुअल का तहफ़ नहीं करना है, इस्टेब्लिशमेंट ने किसी बैड गवर्नेंस वाली काबीना का तहफ़ नहीं करना है, इस्टेब्लिशमेंट ने किसी ऐसे आदमी के तहफ़ की कसम नहीं खाई हुई है कि जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट सुबह और शाम ह्यूमिलिएट हो पाकिस्तान की गलियों में, और इस्टेब्लिशमेंट फिर भी उनके वो जपती रहे। इस्टेब्लिशमेंट सबके साथ थी, इस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी के साथ भी थी, इस्टेब्लिशमेंट नून लीग के साथ भी थी, और ये लव हेट रिलेशनशिप इस्टेब्लिशमेंट की तमाम पार्टियों के साथ रही है। तो ये कोई ठेकेदार ना बने कि जी हमारे पीछे आके फौज खड़ी, फौज सबके साथ, आप प्राइम मिनिस्टर हैं, फौज आपके साथ क्यों नहीं होगी भाई, आपने ये क्या नई बात कर दी है, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, फौज आपके जवाबदेह है, वो आपके साथ है, ये आपकी कमज़ोरी है मेरे वज़ीर आज़म, कि आपको आज कहना पड़ रहा है कि मैं इस्तीफ़ा नहीं दूंगा। ठीक, वो देखें आप को इस्तीफ़ा देना भी नहीं चाहिए, आप समझते हैं कि आप ड्यूली इलेक्टेड आदमी हैं, तो मैं देखें ना, मैं लेट मी प्ले दी और द अदर साइड एज़ वेल, एक मौलवी आके बैठ जाए इस्लामाबाद में और वो अगर किसी वज़ीर आज़म से इस्तीफ़ा मांगने शुरू हो जाए तो आप इस्तीफ़ा अगर देने की बात करेंगे तो आपसे कमज़ोर आदमी कौन होगा, आप 126 दिन कंटेनर पे उछलते कूदते रहे, मियां नवाज शरीफ ने इस्तीफ़ा दिया, मियां नवाज शरीफ ने भी इस्तीफ़ा नहीं था दिया, तो इस तरह इस्तीफे नहीं होते होते। हाँ, जब आपसे इस्तीफ़ा आपका आना होगा और आपसे इस्तीफ़ा लिया जाएगा तो माहौल खान साहब पैदा हो जाएगा,
वो फिर कोई पूछता नहीं होता, वो इस्तीफे पर आ जाते होते हैं, वो अभी टाइम नहीं बना, आपने उनको आप ट्रैप हो गए हैं, आपने उनको बैठने की इजाजत दे दी है, वो जब बैठ जाएंगे वो फिर बस पता नहीं किस साइड पे जाएगी, फिर कहां से इस्तीफा आएगा, ये बहुत बात की बातें हैं। जैसे जैसे हम धरने के साथ चलेंगे के साथ, तो हम इस पे गुफ्तगु करते रहेंगे। उस्मान डार साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। बिल्कुल जिस तरह मैंने शुरू में बताया कि वफाकी हुकूमत के ताबे है आइन के 245 आर्टिकल के तहत, फ़ौज जब चाहेगी बुलाएगी वो आएंगी। दूसरी चीज़ ये है कि जी वो किसी के पीछे नहीं है, जो कानून और आइन तो नहीं बताता है कि पीछे कोई है। सवाल यह है कि उनको भी आइन के आर्टिकल 16 के तहत हक हासिल है कि वो पुरमन एहतजाज करें, आएँ। अब वो मुतालबा कर रहे हैं इस्तीफे का, तो आप कह दें मैं इस्तीफा नहीं दूंगा, लेकिन यहाँ पर लोग ये सवाल उठा रहे हैं, बहुत अहम लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि वज़ीर आज़म को ये जुमला क्यों कहना पड़ा कि फ़ौज हुकूमत के पीछे है और मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। तो इस तरह से लोगों का कहना है कि आप अपने इस्तीफे पे फ़ौज को क्यों इन्वॉल्व कर रहे हैं इन मामलात में, क्या कहेंगे सर? देखिए डॉक्टर साहब, ये एक ओपन सीक्रेट है, माजी की हुकूमतों में सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप हमेशा ज़ेर बहस रहे हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी का दौर था, चाहे वो पीएमएलएन का दौर था। तो प्राइम मिनिस्टर साहब जिस कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहे थे कि आज सिविल और मिलिट्री रिलेशनशिप माशाल्लाह हम एक पेज पे हैं, और ये एक तासर शायद देने की कोशिश की जा रही है, जैसे हमेशा से ये कहा जाता है। बल्कि अभी टॉक शोज़ में आज भी मैं देख रहा था, बात हो रही है जी कि फजल रहमान साहब के भी पीछे कोई है, हमारे पीछे भी कोई था, माजी में जो लॉन्ग मार्च किए गए हैं उनके भी पीछे कोई ना कोई है। तो ये एक तासर परसेप्शन तो मौजूद है हमारे मुल्क की पॉलिटिक्स में। तो उस कॉन्टेक्स्ट में प्राइम मिनिस्टर साहब का कहना था कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सब एक पेज में हैं, खाली फ़ौज नहीं, अदलिया, फ़ौज, हुकूमत, माशाल्लाह आप देखेंगे जब ये निकलेंगे तो पाकिस्तान के लोग भी आपको वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साथ खड़े नज़र आएंगे। उसकी वजह एक बुनियादी डॉक्टर साहब, उसकी वजह यह है कि फजल रहमान साहब इस्तीफा का मुतालबा जरूर कर रहे हैं, लेकिन इस्तीफा मांगने की वजूहात तो सुने कोई पता ही नहीं चल रहा, किसी एक चीज पे तो वो खड़े नहीं रह रहे हैं। कभी बात करते हैं कश्मीर की, कभी बात करते हैं मुईशत की, कभी बात करते हैं कि जी इस्लाम का दफा नहीं किया, धांधली को ले कहते हैं जी ये सिलेक्टेड असम्बली है, जहली असम्बली है, उसी असम्बली में उसी प्रोसेस से उनके बरखुददार जो हैं असद महमूद वो भी इलेक्शन लड़के उसी असेंबली में बैठे हुए हैं, उसी असेंबली से वो मजहबी अमूर कमेटी के चेयरमैन है। तो ये पांच छह चीज़ों का एक पूरा पंडोरा बॉक्स इन्होंने खोला है। हम जब आए थे चार हल्के पहले दिन से हॉस्पिटल के बेड से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा था खोल दें, इसलिए कि अगला इलेक्शन ऑडिट हो जाए और इसकी बेस पर हम इलेक्टोरल प्रोसेस को ठीक कर लें। हमने तो कभी पहले नहीं कहा था जी कि ये घर जाएं, इस्तीफा दें, निकलें। फिर डॉक्टर साहब हमने 15 माह एक पॉलिटिकल स्ट्रगल की, हम इलेक्शन कमीशन गए, ट्रिब्यूनल गए, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, हर दरवाज़ा हमने खटखटाया। फिर हमारी एहतजाज और आज़ादी मार्च की तरफ नौबत आती है। इसी तरह लॉकडाउन पनामा इंटरनेशनल करप्शन स्कैंडल था, वज़ीर आज़म जवाब दे था अपोजिशन को पार्लियामेंट के फ्लोर पर, लेकिन नहीं जवाब दिया, सब मिलकर ट्यूअर्स खेल रहे थे। मैं कौम को याद दिलाना चाहता हूँ, उसके बाद हम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं और साबक चीफ जस्टिस जमाली साहब जो है वो मेंटेनेबिलिटी पे कहते हैं जी ये मेंटेनेबल नहीं है, तो फिर हमें लॉकडाउन की तरफ जाता है। तो उस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में जब हमें कहा जाता है कि आप परेड ग्राउंड में जाकर धरना दे सकते हैं, जलसा कर सकते हैं, तो हमने वहीं जाकर किया। हमने भी जो इनको इजाज़त दी है, जो एक इन्हें मशरूत किया है कि इस्लामाबाद और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में पूरा मन धरना करना है, एहतजाज करना है, जलसा करना है, इनका हक है। लेकिन ये कहाँ लिखा है या बताएं कि जिस तरह की ये वीडियोज आ रही थी, जो डंडा फोर्स और मार्शल आर्ट्स की एक मिलिटेंट जैसे प्राइवेट आर्मी खड़ी कर रियासत से टकराने के मैसेज दिए जा रहे हैं, क्या ये दुरुस्त है? मैं पाकिस्तानियों से पूछना चाहता हूँ, मैं शेख साहब से पूछना चाहता हूँ जिन्होंने काफ़ी लंबी तकरीर की है, क्या ऐसे एहतजाज होते हैं? क्या एहतजाज से पहले ऐसे मैसेज दिए जाते हैं? आपको भी तकरीर का पूरा मौका दे रहे हैं, फरवरी की तैयारी कर रहे हैं, एलओसी के पार जाना है, हमने कश्मीर फतह करने जाना है, फिर ऐसी मिलिटेंट वीडियोस की समझ भी आती है डॉक्टर साहब। ऐसी सूरत हाल में बताए कोई भी हुकूमत हो वो क्या इकदाम उठा सकती है?
आपसे ही पूछ लेता हूँ डॉक्टर साहब, मैं कौन के सामने सवाल रखना चाहता हूँ। ठीक है, मैं चलता हूँ जनाब जाफर साहब की तरफ। जाफर साहब, हुकूमत ने तो बड़ी जो बात की है, चाहे वो यहाँ पे उस्मान साहब एक्सप्लेनेशन देते रहें दें, मैं तो दावे से कह सकता हूँ इसके एक्सप्लेनेशन इमरान खान साहब नहीं दे सकते। बैठे आए बैठे जो जुमला वो कह गए कि जी फौज हुकूमत के पीछे और मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। अब मैं आता हूँ जाफर साहब, अपोजिशन भी फौज का काम है कि वो हुकूमत के ताबे, जो फेडरल वफाकी हुकूमत है उसके ताबे 245 के, तो वो तो हुकुम बजा लाएगी। क्या वजूहत है कि अपोजिशन भी इस एहतजाजी मार पे मनफी रिमार्क्स के साथ फौज को इन्वॉल्व कर रही है? क्यों बार बार फौज का नाम ले रही है? अगर हुकूमत गलती कर रही है तो करने दीजिए, आप फौज को क्यों इन्वॉल्व करते हैं बार बार? जी चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत सारी बातें और बहुत सारे सवालात और तकरीबन साहब का जवाब देना चाहिए। उस्मान डार साहब बड़ी रवानगी में कंट्रोल लाइन को भी पार कर गए और शायद भूल गए हैं कि खुद वजीर आजम ये कह चुके हैं कि हम जंग करने की पोजीशन में नहीं हैं और हम जंग करने नहीं जा रहे और ये जंग करने का वक्त नहीं है और ये पार जाना चाह रहे हैं। अगर पार जाने की बात है तो फिर शायद उस्मान डार साहब या इमरान खान साहब तो इसका हिस्सा नहीं रहे, लेकिन मौलाना फजलुर्रहमान और बहुत सारी और जमातें और पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा तबका अफगानिस्तान और कश्मीर के अंदर नौजवान इसके अंदर शामिल रहे हैं, वो कंट्रोल लाइन पार करते रहे हैं, वो अफगानिस्तान के अंदर जाके रशिया के खिलाफ लड़ते रहे हैं। और आज अगर ये उस लठबरदार और उन स्काउट्स की बात करें, अच्छा होता कोई जमीयत का शख्स होता और वो जवाब देता, लेकिन उस्मान डार साहब को वो पुरानी तस्वीर दिखा दें जो एएसपी साहब को यहाँ पे शायरे दस्तूर पे जिस तरह से इन्होंने ट्रीट किया था, फिर जिस तरह से पीटीवी के अंदर गए थे और आज वो सदर मोहतरम जो हैं वो मुबारकबाद दे रहे थे आज के वज़ीर आज़म को कि भाई कामयाबी हासिल हो गई है, हम पीटीवी तक पहुँच गए हैं, वो सारी चीज़ें इन्हें बता दें वो क्या था और कैसा था और किस कानून कायदे पर अमल हुआ था। आज ये सबक और दर्स दे रहे हैं, इनसे ज़्यादा पाकिस्तान की सियासी जमातों ने खुद पिछले अदवार में सीखा है और इसी वजह से किसी, जिस तरह मेरे भाई मुझसे सीनियर हैं पार्लियामेंटेरियन वकास शेख साहब, उन्होंने कहा कि 5 साल पूरे करने के लिए और किसी भी ऐसे धरने के लिए जिससे हुकूमत या रियासत या इदारे उनमें कोई खलल पड़े, कोई भी पॉलिटिकल वर्कर उस बात के लिए तैयार नहीं है कि कोई ऐसी जंग करने चले हैं कि खुदा ना खास्ता जो अल्फाज इमरान खान साहब कहते थे कि गिरेबान से पकड़ के वज़ीर आज़म हाउस से बाहर ले आएँ, घसीट के ले आएँ, ऐसी कोई बात नहीं है। और ये शऊर हमें हासिल है कि हाँ हमने एहतजाज करना है, कहाँ तक करना है, हमने कौन सी आवाज़ किस वक्त उठानी है। और अभी उस्मान डार साहब ये फरमा रहे थे कि मौलाना और बाकी लोग कन्फ्यूज़ हैं, कभी वो कश्मीर की बात करते हैं, कश्मीर की क्यों ना बात करें, आप बैन-अल-अक़वामी सतह पे 16 ममालिक की हमायत ना हासिल कर सके एक करारदाद पेश करने के लिए, आप अमेरिका बहादुर से या किसी भी दूसरे ऐसे मुल्क से इंडिया को ये नहीं कहलवा सके कि जो आपने कश्मीर की हैसियत चेंज की है उसे अनडू करें, ऐसा भी नहीं कर सके। जंग आप करने के लिए तैयार नहीं है और अब कहते हैं कि ये कंट्रोल लाइन, आज आप करतारपुर बॉर्डर की जो साइनिंग सेरेमनी थी वो आज हुई है, अगर LOC के ऊपर जो मामलात हैं उनका इतना फिक्र है कि वहाँ पे हालात बेहतर नहीं है और हमारा दुश्मन हमारे खिलाफ लड़ने के लिए तैयार बैठे और खुदा ना खास्ता अपोजिशन के एहतजाज पे जो है वो कोई LOC पे और मामला छिड़ जाएगा, तो आप तो खुद आज उनके साथ बैठे हैं, खुद आप उनके साथ वो राहदारी का साइन करके सारी चीज़ें आए हैं। फिर ये कहते हैं जी कभी मईशत की बात करते हैं, मईशत की बात क्यों ना करें, आज की बात है, आप न्यूज़ चैनल्स उठा के देख लें कि फैसलाबाद के जो पावर लूम्स के मालकान और मजदूर हैं उनकी ये स्टेटमेंट है कि अगर उनकी बात ना सुनेगी तो वो तालाबंदी करके लूम्स की और चाबियां वजीर तजारत को हवाले करने जो है वो निकले हैं वहाँ से। आप कल का देख लें कि DHO के अंदर असाजा इकराम मर्द और ख़वातीन, और किस तरह से ख़वातीन को रात इन्होंने थानों में बंद किया और किस तरह से उनके साथ ट्रीट किया वो भी आपके सामने है। डॉक्टर्स पिछले 4 दिनों से, मैं खुद गुजरात और इस्लामाबाद में मरीजों को सरकारी हॉस्पिटल्स में लेके गया और वहाँ जाके मिन्नतें करनी पड़ी कि एमरजेंसी ट्रीटमेंट कर दें, क्या हुआ है जी कि हुकूमत जो है वो डॉक्टरों की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है और वो हड़ताल पर है। आज जो बात हम यहाँ बैठ के कर रहे हैं और इमरान खान साहब जो कह रहे हैं, आप पाकिस्तान के गली कूचे में जाएँ और जाके पूछें
کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ کیسے اقتدار میں آئے، وہ امپائر کی انگلی سے جو بات شروع ہوئی تھی وہ کہاں تک پہنچی، تو آپ کو ہر بچہ بچہ بتائے گا. اور آج یقیناً یہ شیخ وقاص اکرم صاحب نے درست کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کسی کی ناکامی کا بوجھ اٹھانے کے لیے کبھی بھی تیار نہیں ہوگی اور نہ اٹھاتی ہے. اور عمران خان صاحب کو کچھ سمجھ نہیں، ان کو تو اختیار بھی نہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ وزیر اعظم ہے. وہ کہہ چکے ہیں کہ مجھے بشرا بی بی بتاتی ہیں کہ آپ وزیر اعظم ہیں، وہ یہ بھی بتا چکے ہیں. پرانی بات ہو گئی، انہیں ٹی وی دیکھ کے پتا چلتا ہے کہ کہاں ہوا. اور ابھی عثمان پرانی بات ہے کہ عدالتیں اور حکومت ایک پیج پہ ہیں. تو مجھے، میں ابھی آتے ہوئے راستے میں شہریار افریدی صاحب کا وہ بیان جو انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر دیا تھا ثانیہ ساہیوال پہ، وہ سن کا وہ آ رہا ہوں. اور ابھی میں محمد علی صاحب کا جو ان کے وزیر ہیں پارلیمانی امور کے، ان کا وہ بیان سنتا ہوا کہ جس قتل کا قاتل نہ ملے حکومت وقت اس کی قاتل ہوتی ہے، اس کا قاتل ہوتا ہے. جی بہت شکریہ، جی بہت شکریہ، کیونکہ وقت میرے پاس کم ہے. میں جو ایک بلی کہا جا رہا ہے اور بریک کے بعد میں دوبارہ آتا ہوں. ویلکم بیک. اس سے پہلے کہ میں وقاص اکرم کی طرف جاتا ہوں، میں ایک سوال شیخ وقاص صاحب سے پاس جانے سے پہلے ایک ویڈیو شیئر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ اس کی بار بار تقاضا ہو رہا ہے کہ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اس سے پہلے کہ آپ پروگرام سے آگے جائیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے کی حکومت کے پاس جو کارکن تھے وہ کیا کر رہے تھے، اور آج کی حکومت کے کارکن بھی جو یہ آج کے اپوزیشن کے کارکن کیا کر رہے ہیں، اور کل کی اپوزیشن کے کارکن کیا کر رہے تھے. دونوں کا ہم نے تقابلی جائزہ سامنے دیا ہے، تو تھوڑا سا یہ ویڈیو دیکھتے ہیں پھر اپنے سوالات کو آگے بڑھاتے ہیں. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، اس وقت آپ کو نظر آ رہا ہوگا، دونوں کا نظر آ رہا ہے کہ ایک طرف مولانا فضل الرحمان صاحب کے باضابطہ وردی پہنے ہوئے جو لوگ ہیں ڈنڈا ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں، پریڈ بھی ہو رہا ہے اور باضابطہ جو ہے وہ ایکسرسائز بھی ہو رہا ہے، ڈنڈے بھی دکھائے جا رہے ہیں. دوسری طرف آپ دیکھیے کہ آئی ایس ایف یعنی انہوں نے بھی ایک لباس پہنا ہوا ہے اور ان کے پاس بھی ڈنڈے نظر آ رہے ہیں، اور بڑے واضح ڈنڈے نظر آ رہے ہیں. اور دونوں طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس قسم کے حالات سامنے آئے تھے. اس وقت بھی جناب جو تحریک انصاف تھی اور ان کے ساتھ جو جماعت ایک پارلیمنٹ کے باہر ایک ہی جماعت تھی، اور وہ تھی جناب پیٹ جو ہیں ڈاکٹر طاہر القادری کی، ان کے لوگوں کے پاس اور آئی ایس ایف کے پاس اور تحریک انصاف کے پاس یہ ثبوت ہے کہ اس وقت بھی ان کے کارکن کے پاس بہت ڈنڈے تھے، کیونکہ ان کو بھی تھریٹ تھا کہ جی حکومت ان کے خلاف بہت سخت کاروائی کرنے جا رہی ہے، وہ تھریٹس آ رہے تھے. اور اسی طریقے سے اس موجودہ حکومت کے بھی بڑے تھریٹس ہیں، جیسے کہا وقاص اکرم صاحب نے، تو انہوں نے بھی وردی پہنی ہوئی ہے، ڈنڈا ہاتھ میں لیا ہوا ہے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ اگر ڈنڈا اٹھائیں تو کوئی بات نہیں، یہ ڈنڈا اٹھائیں تو دہشت گرد ہو گئے. کوئی انہوں نے بندوق نہیں اٹھائی، کلشن کوف نہیں اٹھائی. سوال بنتا ہے کہ جب آپ نے بھی لباس پہنا ہوا ہے، آپ کے پاس بھی بڑے ڈنڈے ہیں، آپ دکھا رہے ہیں، آپ نے باضابطہ ان ڈنڈوں کا استعمال ہوتا ہوا، ابھی تو ان کا ڈنڈا استعمال نہیں ہوا ہے، آپ کے ڈنڈے بھی استعمال ہوئے ہیں مختلف جگہوں پہ. تو بہرحال یہ ایک چیزیں تھیں جو مجھے دکھانا تھا، دونوں طرف کی چیزیں موجود ہیں. اب میں آتا ہوں جناب شیخ وقاص صاحب. شیخ وقاص صاحب، کیا وجوہات ہے سر؟ یہ فیصلے ایک جمہوری ملک میں پارلیمنٹ میں ہوتے ہیں، لیکن پارلیمنٹ کا کردار ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے بھی صحیح نہیں تھا، اور 13 مہینے میں تو یہ پارلیمنٹ بالکل ہی ختم ہو چکی ہے. تو اگر پارلیمنٹ میں اس قسم کی بات نہیں ہوگی اپوزیشن حکومت کے درمیان جو بھی مسائل ہیں، تو پھر تو فیصلے سڑکوں پہ ہی ہوں گے نا سر، پھر کہاں ہوں گے فیصلے؟ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بات یہ کہ جس وقت خان صاحب جو ہمارے وزیراعظم ہیں آج، جس وقت یہ دھرنا انہوں نے کیا 100 دن سے زیادہ کا، تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ پارلیمنٹ ان کی پارٹی کے علاوہ جتنی بھی پارلیمنٹ کے اندر طاقتیں تھیں جو کہ ایک دوسرے کا منہ بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھیں،
मगर उन्होंने पार्लियामेंट और जमहूरियत का तहफ़ के लिए वो एक दूसरे के साथ खड़े रहे, जुड़े रहे, क्योंकि उन्होंने एक दूसरे से एंगेजमेंट और डायलॉग का रास्ता बंद नहीं था किया। वो एक दूसरे का तमस्कर इस तरह नहीं थे उड़ाते, वो एक दूसरे को इस तरह ह्यूमिलिएट नहीं थे करते। दे हैड लर्नड देयर लेसन फ्रॉम हिस्ट्री। और पार्लियामेंट ने उस वक्त वो जो हुकूमत बचाई थी ना जी, वो उस वक्त पार्लियामेंट ने बचाई थी। आप देखें कि पीपल्स पार्टी का बड़ा अहम रोल था उसमें, हालांकि पीपल्स पार्टी के साथ देवर डैगर्स ड्रॉन, बट पीपल्स पार्टी ने और बाकी जो छोटी बड़ी इतिहादी जमातें थी, इतिहादी नहीं भी थी, उन्होंने इसको प्रोटेक्ट किया। दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि जिस वक्त लोग पार्लियामेंट का हिस्सा होते हैं उस वक्त वो अपनी अपोजिंग फोर्सेस को पार्लियामेंट में बैठ के ऐवान के अंदर गुफ्तगू करके मसाइल का हल निकालने का मशवरा देते हैं, मगर जैसे ही वो हुकूमतों से बाहर होते हैं और हुकूमतों के ख्वाहिशमंद होते हैं तो फिर उनके पास हुकूमतों को जलील करने का तरीका सिवाय रोड के और कुछ नहीं होता। खैर, ये को पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क नहीं है जिसमें ऐसा होता है। पूरी दुनिया में एहतजाज होते हैं, पूरी दुनिया में आवाम जो है वो, आप लेबनान में देखें, व्हाट्सएप के ऊपर उन्होंने व्हाट्सएप के ऊपर को टैक्स करने की कोशिश की है, तो आज पाँचवा सातवां दिन है। आप वहाँ देखें कि वो व्हाट्सएप से बात, हालाँकि हुकूमत ने वो फैसला वापस भी ले लिया, मगर आवाम सड़कों के ऊपर है और हुकूमत के दर पर है कि हमने इस हुकूमत को गिरा देना। ये तो इस वक्त चल रहा है। आप हांगकांग में देखें कि वो किस तरीके से जो है अपने हकूक के लिए लड़ रहे हैं सड़कों पे आके। ये भी एक जमहूरियत का एक हिस्सा है कि जिस वक्त फोर्सेस, जब वो ये समझती है कि पार्लियामेंट के अंदर बात सुनी नहीं जा रही है। देखें ना, पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन फोर्सेज कहती हैं कि असद कैसर साहब को जिस वक्त प्रोडक्शन ऑर्डर्स के लिए कहा जाता है, खाकान अब्बासी के, ये आपके जो नून के दूसरे लीडरान हैं ख्वाजा साद रफीक और बाकी लोग जो हैं, तो उस वक्त तो आप बेबस हो जाते हैं, मगर मुज़ाकराती टीम से जब मौलाना की बात करानी है, ये शहबाज शरीफ साहब की बात करनी है, तो असद कैसर साहब फ़ोन कर देते हैं। असद कैसर साहब जो हैं वो सिफारशी बन गए हुकूमत के शहबाज शरीफ के सामने कि जनाब आप गुफ्तगू क्यों नहीं करते, इनकी बात तो सुन लें खटक साहब की ज़रा। और उन्होंने उनको आगे से यही चीज़ें गिनवाईं जैसे ज़राए से मुझे पता चला है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब पार्लियामेंट अपने डायलॉग का रास्ता खुला रखे, मुखालफों के साथ सियासी मुखालफत रखे, बिलो द बेल्ट हिट ना करे हुकूमत, क्योंकि हुकूमत को दिल बड़ा करना पड़ता है क्योंकि हुकूमत के पास इकतदार होता है, तो फिर चीज़ों के हल होने का कमरों में इम्कान ज़्यादा होता है। जिस वक्त लोग देखते हैं कि अंदर बैठने का मामला ख़त्म हो चुका, देखें ना मौलाना का, आप देखें मौलाना का असल इशू क्या है। मौलाना तो ये कह रहे हैं ना कि इलेक्शन सारा रिग्ड हुआ है और इसलिए हम चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर रिज़ाइन करें, गवर्नमेंट चली जाए और दोबारा आप इलेक्शन करवा दें। और इन्होंने, मेरे भाई ने एतराज़ किया कि जी पता नहीं मौलाना क्या क्या बातें कर रहे हैं। आप मुझे बात बताएं डॉक्टर साहब, जब हमारे वज़ीर आज़म, बड़ा एहतराम है खान साहब का, जिस वक्त वो कंटेनर पर थे तो क्या सिर्फ चार हल्कों की बातें हुई 126 दिन? वहाँ तो ज़िले के अंदर अगर किसी का रिक्शा भी लुट जाता था ना तो वो भी शाम को उस कंटेनर के ऊपर बैठ के डिस्कस होता था। वहाँ अगर किसी सिपाही ने फैसलाबाद में किसी को घसीट लिया है तो खान साहब कंटेनर पे खड़े होकर कहते थे आरपीओ को, ताजिक मैं तुम्हें सबक सिखा दूंगा। थ्रेट करते थे बैठ के पंजाब पुलिस के जवानों को कि तुम्हें अपने हाथों से फांसी लगा दूंगा। तो देर वर 126 एंड मोर देन दैट इशूज। हाँ, क्या नवाज चार हलकों की बात करते हैं तो क्या खान साहब ने उस वक्त मियां साहब से इस्तीफा नहीं मांगा था, चार हलकों से आगे तजावज़ नहीं किया था? वो कौन कौन सी बात बताएं, हजारों बातें डिस्कस हुई। खान साहब के कान में जो आदमी जो बात आके कहता था, किसी एंकर ने कोई बात की, खान साहब ने ऊपर जाके कर दी। कोई आदमी मुल्तान से आया, उसने कोई बात बताई, खान साहब ने वो जाके कर दी। वो तो हर इशू वहां पर डिस्कस हुआ, वो तो एक काम खुल गया था। सो मैं इन बच्चों वाली बातों के ऊपर टाइम जाया किए बगैर, बात यह है कि अगर डायलॉग का रास्ता खुला रखें, पार्लियामेंट के अंदर एक दूसरे को एहतराम दें, सियासी इख्तलाफ रज के करें, उनकी सियासी जो लूप होल्स हैं उनको लोगों के सामने बताएं कि ये सियासी तौर पे कितने नकारा लोग हैं, एक दूसरे के ऊपर ये बातें करें। मगर जब आप एक आदमी को जाती तौर पे इतना हिट करेंगे कि आज वो कहता है कि मुझे कोई फिक्र नहीं है कि कश्मीर में इस वक्त हालात खराब है या नहीं, इमरान खान को जाना चाहिए, वो कहता है मुझे कोई फिक्र नहीं है कि महंगाई, सो ये इनको भी सोचना चाहिए। ये जो इफेक्टिवनेस है ना जी, ये अपोजिशन और गवर्नमेंट दोनों मिलके पार्लियामेंट को इफेक्टिव करती हैं। ये सिर्फ अपोजिशन का काम नहीं होता, इसमें ज्यादा काम हुकूमत का होता है, मगर क्या करें, अभी आप एक तरफ कमेटी बताते हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि ये असेंबली डीजल के बगैर चल रही है। यार ये क्या नॉन सीरियस एटीट्यूड है?
और फिर खटक कौन से मुंह से बैठेगा जाके मौलाना फजल रहमान के साथ, अगर वजीर आजम असेंबली को बगैर डीजल के चला रहे, आपने क्या समझा हुआ मौलाना को? वो खटक को बैठने देगा अपने साथ कुर्सी पे जब आपका वजीर आजम ऐसी बातें करेगा? आपकी मोहतरमा फिरदौस आशिक अवान साहिबा अदाएं बता रही हैं, मियां साहब की बीमारी का मजाक उड़ा रही हैं, उसके बाद को आपको मुंह लगाएगा आपके साथ बैठेगा? आप इंगेज नहीं करते लोगों को, लोगों के आप वो देखे ना, आप लोगों की करप्शन का तमाशा उठा उठा के कब तक सांस लोगे भाई? सो संजीदा हो, एंगेज करते मौलाना, ठीक है, ठीक है, कैसे एंगेज करते? ठीक है, मौलाना तो बड़ा दुनियादार आदमी है, फिट हो जाता। ठीक है, हुकूमत हुकूमत अपना, अगर हुकूमत अपना रवैया अपोजिशन का रवैया छोड़कर हुकूमती रवैया करे तो बहुत बेहतर है। उस्मान साहब, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ आया, उसी से बात चलाते हैं। शेख वकास साहब ने कहा कि जब आप लोगों ने धरना दिया था तो उस वक्त आपके साथ पार्लियामेंट से बाहर एक जमात, डॉक्टर साहब, एक वन लाइनर अगर मुझे, अगर जी जी बोलें, अगर अगर डार साहब इजाजत दें तो मैं एक जुमला कह दूं, क्योंकि डार साहब का टाइम है, फिर वो नौजवान है, फिर वो फौरी उनको समझते हैं कि मैं शायद तकरीर कर रहा हूँ। बोले जो आप कह रहे हैं ना, ये जो, हाँ, ये जो यूनिफॉर्म जत्थे जी, ये मौलाना की कोई फौज नहीं है, ये जो लोग पुराने सियासत में हैं और हलकों में तमाम मजहबी जमातों को जानते हैं, उन सब को पता है कि मौलाना ने अपने फॉलोअर्स में से रजाकार जो है उनकी निशानदेही की होती है कि जब मौलवी साहब का कोई वहाँ जलसा होगा तो जलसे की सिक्योरिटी के लिए ये रजाकार खड़े होंगे। ये मिलिटेंट नहीं है, और ये कई पिछले कई सालों से, कई दहाइयों से ये आप लोगों के शहरों में, आप लोगों के ज़िलों में ये मौलवी बेचारे जो खाकी लिबास पहने हुए, ये जलसों की सिक्योरिटी करने वाले रजाकार हैं जिनको आपने कल अदम कर दिया है। ठीक है, एक तरफ आप पंजाब में कल अदम सिपाही सहाबा के फोर्थ शेड्यूल के एमपीए के साथ इत्तेहाद करते हैं, वहां आपकी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में कलदम जमात के लोग बैठते हैं, यहाँ जो रजाकार मौलवी है उनको आप कलदम कर देते हैं, मैं तो थोड़े तो हैरान। ठीक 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 है, मैं अब सवाल नहीं करता जनाब उस्मान डार साहब, मैं अपना सवाल हटा देता हूं, आप क्या कहेंगे? बहुत सारे सवाल आ गए। देखें डॉक्टर साहब, आइन का आर्टिकल 256 गवर्नमेंट को ये सारा अख्तियारात देता है, जहां भी कोई भी किसी किस्म की भी मिलिटेंट, अगर कोई विंग कह लें या एक प्राइवेट आर्मी के तौर पे, मैंने तो आपको पहले कहा हमारी कोई एक फुटेज आप निकालें डॉक्टर साहब, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं कि हम ये जब धरने पे आ रहे थे तो इस तरह की कोई फोर्स तैयारियां हो रही थी? जो डंडे आपने दिखाए हैं वो उठाने की नौबत तब आई थी जब हमें रबड़ की गोलियां मारी गई थी डॉक्टर साहब, जब वाटर कैनन, आंसू गैस, शेल कौम को, वो भी प्लीज दिखाएं, मैं अप्रिशिएट करूंगा, सारे हकायक आपकी जिम्मेदारी है कौम के सामने रखा, हमें डंडा उठाने पे मजबूर किया गया था रियासत की तरफ से। और दूसरा, इन्हीं के गुल्लू बाट और पोमी बाट गुजरांवाला में सियासी लोगों ने हमारे ऊपर हमला किया था गुजरांवाला में, जब हमारी रैली गुजर रही थी, वो इनके पीएमएलएन के बंदे थे, तो क्या हम अपने जो सर फड़वाए हमारे वर्कर्स ने, हमारा वर्कर हकनवाज सीधी गोली मारी गई फैसलाबाद में, शहीद हुआ, हम किस पॉलिटिकल स्ट्रगल से उस धरने में गुजरे थे? वो भी सारे हकायक आप सब मेहमान, ये शेख साहब बैठे हैं, काश ये कुछ हमारी भी बातें बताते कि हम यहां तक पहुंचे क्यों, जो वीडियो आपको दिखाने पे, अभी तो हमने हाथ तक नहीं लगाया आपका इत्राम फजल रहमान साहब के किसी बंदे को, और वो पहले ही डंडे, पहले ही वो जुडो कराटे, पहले ही वो सारा मार्शल आर्ट चल रहा है, जैसे पता नहीं रियासत क्या करने जा रही है। हमने तो संजीदगी का मुजाहरा इससे ज्यादा क्या डॉक्टर साहब करना था कि हमने कमेटी बना दी मुफामत पे, मसालती कमेटी, जो ये चाहते हैं हम इनके साथ बैठकर डिस्कस करने को तैयार हैं। रैबर कमेटी के साथ मेरा ख्याल है, जहां तक मुझे खबर है, कल शायद मुलाकात भी होनी है। तो मकसद ये, हम तो आखिरी हद तक हुकूमत कोशिश करेंगे जो इनके आइनी और कानूनी जायज़ मुतालबात हैं वो सुनने को तैयार हैं, इनके तहफ़ुज़ात दूर करने को तैयार हैं हम, लेकिन बात वही है कि जब फजल रहमान साहब कहेंगे जी इस्तीफा देंगे तो आगे बढ़ेंगे, तो फिर वही है, हमने तो इन्हें कहा आ जाए पुरअमन एहतजाज कर लें इस्लामाबाद के फैसले की रोशनी में, हमें बता दें कहाँ इन्होंने बैठना है, वहाँ बैठ जाए, तकरीर करनी है तकरीर करें, हम यही उम्मीद करते हैं कि पूरा मैंने इत्तेजाज करेंगे। दूसरा, शेख साहब कह रहे जी हुकूमत अपना रवैया ठीक करे, मुझे ये बताएं कि इनको जिन जिन मुकदमात का सामना है, आसफ अली जरदारी साहब को, मियां नवाशी साहब को, ये तो दोनों ने अपने अपने अदवार में एक दूसरे पे मुकदमात किए, और उन मुकदमात पे अदालत जो है अदालत उज़्मा इम्प्लीमेंटेशन कर रही है। आसफ अली जरदारी साहब अगर जेल में आए, या JIT जो बनाई थी वो सुप्रीम कोर्ट ने बनाई थी, वो इमरान खान ने नहीं बनाई थी, मियां नवाशी साहब को जेल में कोई इमरान खान ने नहीं डाला है,
अदालती फैसलों की रोशनी में वो डाले गए हैं जो भी उनके ऊपर मुकदमात चल रहे हैं। आज उनकी अगर सेहत का मामला है तो कहा जाता है जी इमरान खान को नहीं छोड़ेंगे, जैसे वजीर आजम इमरान खान डॉक्टर हैं और वो मियां नवाज़ साहब का इलाज कर रहे हैं। हम तो दुआगो हैं कि मियां साहब को अल्लाह ताला सेहत और दुरुस्ती अता फरमाए। आज उनका बाकायदा स्टेटमेंट आया कि सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, मेरी दुआएं मेरी नेक तमन्ना है कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत और दुरुस्ती अता फरमाए। तो इसको कंट्रोवर्सी की तरफ जो ये लेके जाते हैं अपोजिशन वाले, हमें इस बात पे एतराज है डॉक्टर साहब, हमारी कोई नियत नहीं है किसी सतह पे हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरफ नहीं जाना चाह रहे। आपके सामने है जिस तरह की सवाल इमरान खान साहब को मिली, हमारी हुकूमत को मिली। एक मिनट ठहर जाए डॉक्टर साहब, एक सेकंड दीजिएगा, आप शेख साहब को भी पूरा मौका दे रहे थे। क्या करंट अकाउंट तारीखी डेफिसिट नहीं था जब हमें मिला? क्या ट्रेड डेफिसिट तारीखी नहीं था? क्या आज वर्ल्ड बैंक की जो रिपोर्ट आई है, पाकिस्तान जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रिफॉर्म्स में दुनिया में छठे नंबर पे आ गया, एक साल में 136 नंबर पे, ये 72 पे लेके गए हैं, पिछले 10 साल में हम 108 पे ले आए हैं। क्या कोशिश नहीं कर रहे हम इकोनॉमी को बेहतर करने की, आम आदमी की जिंदगी को बेहतर करने की? आज अगर अवाम को इनकी करप्शन की वजह से, इनकी बैड गवर्नेंस की वजह से, इनके अदारे तबाह करने की वजह से, इनका पाकिस्तान के रुपए को कमजोर करने की वजह से जिस महंगाई का सामना है उसको हम बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। हम भी समझते हैं हालात मुश्किल हैं, लेकिन ये किसकी खिदमत करना चाह रहे हैं इस तरह से? दीन इस्लाम की, कश्मीरी बहन भाइयों की, जमहूरियत की, या नरेंद्र मोदी की खिदमत करना चाहते हैं? ये सारे हालात और इंतजार इस वक्त उनके पाकिस्तान के अंदर जैसे क्रिएट किए जा रहे हैं। सर ठीक है, हो गया सर, आपको और टाइम चाहिए तो और बोल लीजिए, मैं आपको पूरा टाइम दूंगा। कल एतराज ना कीजिएगा कि मुझे मौका नहीं दिया, मैं तो कोई सवाल ही नहीं कर रहा, हालांकि मेरे पास बहुत सारे सवाल आते सर, चाहे इकोनॉमी के लिहाज से हो चाहे दूसरे लिहाज से। जी जाफर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक में ले लूँ, एक ब्रेक के बाद जो है, लेकिन एक एक जुमला यहाँ ज़रूर कहता जाऊँगा उस्मान डार साहब, मुझे ज़रूर इजाज़त दीजिएगा वो ब्रेक से पहले, कि देखिए उस्मान डार साहब, आपने कहा कि आपके साथ मसलन फौज और जुडिशरी एक पेज पे, उस पर तो सवाल हो गया, आपने कहा आवाम हमारे साथ है। तो सर देखें, जब आपने पहला धरना दिया था, यानी जो लॉन्ग मार्च किया था, उसमें आपके साथ एक ही पार्टी थी जो पार्लियामेंट का हिस्सा ही नहीं थी, तो इलेक्टेड नहीं थी, तो उसके पास कितने आवाम थे वो तो नहीं पता, आप अकेले थे और आपके पास बहुत लिमिटेड लोग थे, आपके और पार्लियामेंट में सारी सियासी जमातें पार्लियामेंट में जो थी, जो आवाम से वोट लेके इलेक्टेड हुई थी, वो सब पार्लियामेंट एक जगह जमा हो गई थी, इसलिए वो मैच हार गए। अब जो पोजीशन है उसमें सारी अपोजिशन जमातें इकट्ठा होकर आपके खिलाफ हैं, और आपके साथ भी कुछ जमातें हैं, बिल्कुल हैं, लेकिन देखना ये पड़ेगा कि दोनों में तादाद आवाम की कितनी है। तो आपके पास टोटल जो अवामी ताकत है इस वक्त वो 3,83,00,000 है, और जो अपोजिशन की तमाम आपकी इत्तेहादियों के साथ और अपोजिशन की इत्तेहादियों के साथ जो अवामी ताकत है वो है तकरीबन 5,95,00,000। तो ये बड़ा फ़र्क है सर, अवाम किसके साथ है, लेकिन सीट आपके पास है। एक छोटा सा ब्रेक, फिर वापस आते हैं। जाफर अकबाल साहब, आपका टाइम जो है वो शेख वकास अकरम साहब ले गए हैं, अब आपने जल्दी से अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना है सर, कोई सवाल नहीं। मैंने दो चीज़ें, एक तो उस्मान डार साहब और इनके वजीर आज़म पार्लिमान और पार्लियामेंट से खाइफ हैं, अगर इनको इतना यकीन है तो अभी भी इजलास बुला लें और यही सारे रहनवा वहाँ मौजूद होंगे, स्पीकर भी होंगे और ये सारी बातें वहाँ भी हो सकती हैं, ये क्यों इजलास नहीं बुलाते कौमी असम्बली का, क्यों वहाँ पर डिबेट नहीं करवाते? दूसरा, जहाँ तक जितना मैं सियासत को जानता हूँ, मैंने आज तक मौलाना फजलुर रहमान साहब के जितने बड़े से बड़े जलसे हुए हैं कहीं तोड़ फोड़, कहीं कोई इंतशार खलफशार नहीं देखा, और ये स्काउट्स की तरफ पे उनकी टीम है और उनके साथ काम करती है। बाकी हुकूमत की बौखलाहट जो है वो वुजरा के लबो लहजे से, कारकुनान के लबो लहजे से, और आखिरी ये कि इमरान खान साहब को कहना पड़ा कि फौज मेरे साथ है, वो पहले से ही इस खौफ का शिकार है, और ये कह रहे हैं कि जी परेड ग्राउंड और डी चौक नहीं आने देंगे। भाई जहां भी अवाम इकट्ठे हो गए, वो इकट्ठे हो गए नहीं, इकट्ठे हो जाएंगे इंशाल्लाह,
और सारी पार्टियां भी साथ होंगी तो फिर इमरान खान साहब समेत आप सबको इस्तीफे देने पड़ेंगे। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। और फौज जो है वो मुल्क के साथ है, फौज हम के साथ है और हर हुकूमत के साथ यकीनन पहुंच होती है लेकिन पीछे नहीं होती है, ये सवाल बहुत वो है। और फिर हम वक्त फिर वक्त ये बताता है कि जो कहता है ये कुर्सी मजबूत है, फौज मेरे साथ है और फौज से पूछें तो फिर आखिर में जो रिजल्ट बाद में आता है तो ये सारे सवालात बन जाते हैं। सारे शुरका का शुक्रिया। डॉक्टर दानिश को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।